हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू यूनिक फार्मेसी स्टडीज। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लिवोसिटर्जिन टैबलेट, जिसके कई ब्रांड नेम आते हैं। दोस्तों, उसका मुख्य ब्रांड नेम जो होता है वो है लिवोसिट टैबलेट आती है, जो कि दोस्तों 5 mg की एक टैबलेट होती है, जिसमें एक पत्ते में 10 टैबलेट्स होती हैं, जो कि दोस्तों 47 रुपये का आपको मेडिकल पे मिल जाता है। दोस्तों, बात करेंगे लिवोसिटर्जिन टैबलेट क्या होती है। दोस्तों, यह एक एलर्जिक टैबलेट है। यह एलर्जिक और जुकाम सर्दी को मारती है, यानी ख़त्म करती है। दोस्तों, बात करेंगे क्लास ऑफ लिवोसिटर्जिन। दोस्तों, लिवोसिटर्जिन हिस्टामाइंस एंटी हिस्टामाइंस क्लास का ड्रग होता है, जो कि दोस्तों हमारे शरीर में एक पदार्थ होता है हिस्टामाइन, जो कि दोस्तों यह एलर्जी को प्रोड्यूस करने में मदद करता है, जो कि यह टैबलेट इस दोस्तों हिस्टामाइन को ब्लॉकेज करता है, यानी रोकता है। दोस्तों, बात करेंगे दोस्तों इसके यूज़ के बारे में, इसके डोज के बारे में। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट के क्या क्या आते हैं, क्या क्या देखने को मिलते हैं दोस्तों इस टैबलेट को यूज़ करने के बाद। दोस्तों, बात करेंगे इसके प्रिकॉशन, यानी क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए इस टैबलेट को लेने से पहले। डिटेल में इस टैबलेट के बारे में बात करेंगे। वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के अपना प्यार दिखाएं। सो दोस्तों, बात कर लेते हैं लिवोसिटर्जिन यानी कि लिवोसिट टैबलेट के यूज़ के बारे में। दोस्तों, इसका यूज़ जो है एलर्जी स्किन एलर्जी में भी किया जाता है, और दोस्तों इसका उपयोग जो है उपयोग सर्दी जुकाम में किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग खांसी में किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग कभी कभी सर्दी के आते दोस्तों कफ आने लगता है, उस समय भी इस टैबलेट का डॉक्टर यूज़ करते हैं, यानी रिकमेंड करते हैं। दोस्तों, खुजली में भी इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इसका प्रयोग बहती नाक यानी जुकाम हो जाना, इस समस्या में भी इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और दोस्तों, पित्ती वाले दाने निकलते हैं, उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। दोस्तों, इसका प्रयोग मुंह से किया जाता है। दोस्तों, इसका प्रयोग जो है दिन में एक बार टैबलेट ले सकते हैं दोस्तों, और जो कि दोस्तों 5 mg की टैबलेट होती है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट जैसे दिखाई कम देना, दर्द की गड़बड़ी, और दोस्तों कब्ज़ आना, कब्ज़ होना, दस्त आना, और दोस्तों थकान महसूस होना, अशांति लगना, ऐसे कई प्रकार के साइड इफ़ेक्ट हल्के फुल्के देखे जाते हैं। दोस्तों, अगर कोई भी साइड इफ़ेक्ट इस टैबलेट को लेने के बाद दिखता है तो इस टैबलेट को तुरंत उपयोग ना करें और अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, बात करेंगे इसके प्रिकॉशन के बारे में, क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। दोस्तों, इस टैबलेट को लेने से पहले अगर कोई भी पेशेंट गुर्दे की बीमारी से ग्रसित है, या फिर ब्लैडर इन्फेक्शन है, और दोस्तों या फिर ब्लैडर कैंसर है, तो उन पेशेंटों को इस दवा से दूर रखें, क्योंकि यह दवा उनके लिए हानिकारक हो सकती है।